भारत की विकास दर के संबंध में विश्व बैंक की सकारात्मक रिपोर्ट और अधिकतर विदेशी बाजारों से मिले मजबूत संकेतों का असर भारतीय बाजार पर दिखा, जिससे शेयर बाजार में लगातार तीसरे दिन तेजी देखी गई। बंबई स्टॉक एक्सचेंज का सेंसेक्स 232 और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी 53 अंकों की तेजी के साथ बंद हुआ। विश्व बैंक की ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्टस रिपोर्ट में कहा गया है कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में गिरावट के बावजूद भारत की विकास दर 2019 और 2020 में बढ़ते हुए 7.5% तक पहुंच जाएगी और 2021 और 22 तक इसी स्तर पर बनी रहेगी। रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि भारत दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ने वाली बड़ी अर्थव्यवस्था बना रहेगा, जिससे बने सकारात्मक माहौल के बीच सेंसेक्स 191 अंक की बढ़त के साथ 36,181 अंक पर खुला। एमएफसीजी और बैंकिंग समूह की मजबूती के सहारे 36,251 अंक के दिन के उच्चतम स्तर तक पहुंचा, लेकिन बाद में क्रूड की कीमतों में तेजी के कारण यह दबाव में आ गया और दिन के निचले स्तर 35,863 अंक तक फिसल गया। बाद में यह कल की तुलना में 232 अंकों की तेजी के साथ 36,213 अंक पर बंद हुआ। सेंसेक्स की 30 में से 18 कंपनियां तेजी में और 12 गिरावट में रही। बीएसई में कुल 2,742 कंपनियों के शेयरों में कारोबार हुआ, जिनमें 1,452 में गिरावट और 1,143 में तेजी रही, जबकि 152 कंपनियों के शेयरों के भाव अपरिवर्तित बंद हुए। निफ्टी भी बढ़त के साथ 10,862 अंक पर खुला। कारोबार के दौरान यह 10,870 अंक के दिन के उच्चतम और 10,749 अंक के निचले स्तर से होता हुआ कल की तुलना में 10,855 अंक पर बंद हुआ। निफ्टी की 50 में से 26 कंपनियां गिरावट में और 24 तेजी में रही। बीएसई के 20 समूहों में 7 के सूचकांक लुढ़क गए, जबकि 13 में तेजी रही। दिग्गज कंपनियों के विपरीत छोटी और मंझोली कंपनियों में बिकवाली हावी रही। विदेशी बाजारों में तेजी का रुख रहा। एशियाई बाजारों में जापान का निक्की 1.10, हांगकांग का हैंगसेंग 2.27, दक्षिण कोरिया का कोस्पी 1.95 और चीन का शंघाई कंपोजिट 0.71% की बढ़त के साथ बंद हुआ। यूरोपीय बाजारों में ब्रिटेन का FTSE 0.74 और जर्मनी का डैक्स 0.98% की तेजी में रहा। डीबी लाइव की रिपोर्ट। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए YouTube पर टाइप करें DB लाइव, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB लाइव, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।